नमस्कार मित्रों, मैं एस.के. पाठक, सीनियर न्यूरोथेरेपिस्ट। पिछले 19 वर्ष से न्यूरोथेरेपी के माध्यम से लोगों की सेवा कर रहा हूं और मैं आपको आज बताने जा रहा हूं। इस समय बहुत सारे लोगों को खांसी, चेस्ट कंजेशन और बलगम की बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो उसके लिए हमारा ट्रीटमेंट है, बेस्ट ट्रीटमेंट है, किस तरह से करना है देखेंगे। सबसे पहले टेल्कम पाउडर लेना है और गर्दन पर दोनों साइड लगाना है और यहां से देखेंगे, यहां से ऐसे स्लिप करके लाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 मतलब 5 मेडुला। पहले लेफ्ट फिर राइट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। उसके बाद थोड़ी देर गैप देंगे, 1 मिनट का पूरा, और उसके बाद हमें 15 मेडुला देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 15 मेडुला। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। ये पूरा यहाँ से लेके और नीचे तक हमें स्लिप करके लाना है ऐसे। उसके बाद 1 मिनट का गैप पूरा, और देखेंगे तीसरा ट्रीटमेंट है जो 5 मेडुला दोबारा से। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। उसके बाद नीचे लेटेंगे, सीधा लेट जाइए। ये तकिया निकालेंगे और 2 ऐसे तकिए रखने हैं हमें, और शोल्डर को इस तरह से रखना है, या तो हाथ से या पैर से। इस तरह हमें लंग्स को एस्टिमेट करना है। यहाँ मैंने ऐसे प्रेशर दिया हल्का सा, बस, और यहाँ 6 सेकंड के लिए प्रेस करना है। 1 2 3 4 5 6। यहाँ प्रेशर दिया लंग्स पर हल्का सा, 1 2 3 4 5 6। 1 2 3 4 5 6। ये हमें 6 बार करना है। और थोड़ी थोड़ी देर में ये 6 बार करना है बस। ये आपके लंग्स की कोई भी प्रॉब्लम्स है उसके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट्स है। खांसी है, चेस्ट कंजेशन है, या फिर आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, अस्थमा है, ये सारी बीमारियों में रामबाण इलाज है। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सब लोग इस ट्रीटमेंट्स का फ़ायदा ले सकें। धन्यवाद।